दोस्तों जहाँ पर एक बहुत ही खतरनाक चैलेंज चल रहा होता है जिसमें ये लड़की एक सोने के कंगन और कुछ पैसों को इस 600 वाले बॉक्स के अंदर छुपा देती है। देखना ये है कि इनमें से कौन सा वो लक्की इंसान होगा जो इस 600 वाले बॉक्स को चुनकर वो पैसे और सोना जीत पाता है। इसमें से सबसे पहले से लड़के की बारी आती है और ये लड़का 300 वाले बॉक्स को चुन लेता है। और जैसे ही ये लड़का इस 300 वाले बॉक्स को खोलकर देखता है तो इसके अंदर एक बॉक्स निकल आता है और ये लड़का तो काफी ज्यादा चॉकलेट जीत जाता है। तभी इसके बाद इस लड़की की बारी आती है और ये लड़की 500 वाले बॉक्स को चुन लेती है। और जैसे ही ये लड़की इस 500 वाले बॉक्स को खोलकर देखते है तो इसके अंदर से इसे एक पर्ची निकल आती है। इस पर्ची के अंदर तो एक बहुत ही खतरनाक सजा लिखी होती है जिसे ये लड़की को दे दी जाती है। तभी इसके बाद इस लड़की की बारी आती है और ये लड़की तो यारों सचमुच में 600 वाले बॉक्स को चुनकर इस सोने और पैसों को जीत जाती है।